Welcome all, I'm Himanshu Agrawal. Today I'm here with the topic Rowlatt Act 1999. The slogan which was, you know, being used for this act was no dalil, no vakil, no appeal. So in this, the first point is this was brought and passed on March 10, 1919 by Imperial Legislative Council. So this is one of the main point that you have to remember, that it was passed on March 10, 1919. By whom? Imperial Legislative Council. Rowlatt Act 1999. Second point is the act was considered in the sense of an anarchistic approach to stop nationalists' efforts regarding bringing a change. जो कि उस समय बढ़ रहा था. So this act was particularly passed to curb the upsurge of nationalist, जो कि उस समय काफी freedom पाने के लिए या फिर अपने revolutionaries act को करने के लिए काफी आगे बढ़ रहे थे, उनको रोकने के लिए anarchistic approach था. तो इस act को anarchistic act क्यों कहा गया? And the meaning of the anarchy is absence of government or say absence of any law. So in this we will understand it in the deep. Third point is, by passing this act, the government was able to apply many measures. For example, lock up those people who were expected to be revolutionaries without any warrant for indefinite period. So look at this, and please try to understand that this act gave the power to the government to lock up any person who was expected to be a revolutionary, and there was no need to give any warrant or say take any warrant against him. Or sabse main cheez ek indefinite period ke liye ki koi ek nischit samay nahi tha ki us vyakti ko jo ki इन्होंने लॉकअप किया है, जेल में डाला है, उसका कोई कितने समय के बाहर वो बाहर आएगा, कितने समय तक उसको वहीं रखा जाएगा. देयर वॉज नो फिक्स टाइम फॉर दैट. फोर्थ पॉइंट इज द एक्ट गेव द पावर टू द गवर्नमेंट ऑफ इम्प्रिजनिंग समवन हु वॉज एक्सपेक्टेड टू बी अ टेररिस्ट अप टू 2 years विदाउट एनी ट्रायल. एंड द पर्सन, द मीनिंग ऑफ दिस इज the person who was suspected or who was expected to be a terrorist could be caught by the police and could be arrested by the police without any trial for 2 years. So ye bhi aapko dekhna hai ki kisi bhi mukadme ke bina aise vyakti ko jo ki terrorist samajhkar police use arrest karti hai, पुलिस उसको 2 साल तक जेल में रख सकती है विदाउट एनी ट्रायल, बिना किसी मुकदमे के. ठीक. फिफ्थ पॉइंट इज दिस वॉज केम आफ्टर रॉबलेट कमिटी रिकमेंडेड इट. तो ये भी देखें कि द कमिटी विच वॉज बिहाइंड द रॉबलेट एक्ट वॉज रॉबलेट कमिटी, एंड दैट कमिटी रिकमेंडेड इट. Sixth point is the act was also called Black Act and named on the name of Sidney Rowlatt, a British judge as well as committee's president. So why did this act was named as Black Act? We will discuss it later. And this act was named on the name of Sidney Rowlatt, a person who was British judge that time and committee's president, Rowlatt committee's president as well. Seventh point is, at the time this act also imposed so many restrictions on press, media, due to sensitive and controversial publishing. Or say to curb the sensitive and controversial publishing, this act also imposed many restrictions on the press and media. Okay. क्योंकि क्या हो रहा था कि उस समय पे revolutionaries का जो अपसर्ज था काफी बढ़ रहा था. ठीक है, अपसर्ज हो रहा था उनके thoughts में, और those all persons were going to
do something for taking freedom. So उस केस के अंदर आपका गवर्नमेंट ने काफी सारे impositions लगाए, उनमें से एक इम्पोजिशन रॉवलेट एक्ट का आना था. आगे देखें, और वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की भी इसमें काफ़ी बड़ा रोल है कि उस समय वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के रोल में टेररिस्ट की जो एक्टिविटीज़ थी उनको भी रोकने के लिए ये एक्ट अप्लाई किया गया था. आगे देखें 8th पॉइंट, व्हेन रॉवलेट कमिटी पास्ड इट्स रिपोर्ट देयर वर टू बिल्स प्रेजेंटेड इन सेंट्रल लेजिस्लेटिव इन फरवरी 1919. दीज वर कॉल्ड ब्लैक बिल्स. सो इन रॉवलेट एक्ट देयर वर टू बिल्स, ठीक, जिनको बोला गया ब्लैक बिल्स. 9th पॉइंट इज, आफ्टर दिस पुलिस गॉट अ राइट टू अरेस्ट एनी बडी हु वॉज कंसिडर्ड बाय देम एज एन विक्टिम विदाउट एनी एविडेंस एंड विदाउट एनी वॉरेंट. जब ये बिल जो भी थे, ब्लैक बिल्स जो थे, वो पास हो गए, तो उसके बाद पुलिस गॉट अ राइट टू अरेस्ट एनी बडी, ठीक है, जो कि विक्टिम के तौर पे उनको लगता था कि विक्टिम है, उसको अरेस्ट कर लेते थे, और विदाउट एनी एविडेंस. और ये भी था कि वो जहाँ रह रहा है उसके प्लेस को सर्च करके भी बिना वारंट के उसको अरेस्ट किया जाता था, ठीक, और बिना किसी प्रूफ के. तो ये भी आप इसमें ध्यान देने वाली बात है, जो आपको ध्यान देनी है, ठीक. आगे देखें, महात्मा गांधी एंड अदर लीडर्स क्रिटिसाइज्ड दिस बिल एंड थॉट टू डू अ मूवमेंट इन विच ऑल इंडियंस वुड सस्पेंड देयर बिजनेसेस एंड फास्ट एंड प्रे एंड होल्ड वेरियस ग्रुप्स मीटिंग्स अगेंस्ट ब्लैक एक्ट, ठीक. दे ऑल वर रेडी टू प्रेजेंट सिविल डिसोबीडियंस टू द लॉ. तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है कि when this act was passed by the government, many Indian leaders opposed it very strongly. तो ये एक चीज़ है, ठीक है, क्योंकि दे considered इट एज irrelevant एक्ट और से anarchical step of government, ठीक, इन विच ऑल इंडियंस वुड सस्पेंड देयर बिजनेस. उन्होंने डिसाइड किया कि जितने भी इंडियंस हैं वो सभी अपना जो करते हैं वो, ठीक है, डेली जो काम करते हैं, जो भी व्यापार करते हैं, किसी भी तरह के कामों में एंगेज हैं, वो सभी अपने कामों को त्यागेंगे और व्रत रखेंगे, फास्ट एंड प्रे एंड होल्ड वेरियस ग्रुप्स मीटिंग्स, और प्रे करेंगे और काफ़ी सारी पब्लिक मीटिंग्स, ग्रुप मीटिंग्स को ऑर्गेनाइज करेंगे, किसके अगेंस्ट, ब्लैक एक्ट के अगेंस्ट. महात्मा गांधी और जितने भी अदर्स लीडर्स थे उन्होंने ये डिसाइड किया. दे ऑल वर रेडी टू प्रेजेंट सिविल डिसोबीडियंस टू द लॉ. वो सभी रेडी थे क्या प्रेजेंट करने के लिए, जो लॉज होते हैं उनको अनादर करने के लिए, सिविल डिसोबीडियंस बट इन द सेंस ऑफ नॉन वायलेंस. ये आपको ध्यान में रखना है कि गांधीजीज आइडियोलॉजी वॉज टोटली बेस्ड ऑन नॉन वायलेंस, अहिंसा पे बेस्ड थी, ठीक, बट ऐसा हुआ नहीं, ये हम आगे देखेंगे. 11th पॉइंट इज, दिस अबव मूवमेंट वॉज नोन एज रॉवलेट सत्याग्रह. इसी मूवमेंट को जाना गया रॉवलेट सत्याग्रह के नाम से. आगे देखें, दिस वॉज अ सक्सेसफुल प्रोटेस्ट बट वेन महात्मा गांधी हर्ड अबाउट द रियोट्स इन पंजाब, इट वॉज थॉट दैट इंडियंस वर नॉट रेडी टू एक्ट इन अ नॉन वायलेंस वे, हैंस गांधी जी स्टॉप्ड इट. So you should also consider this point as well, because at that time when Gandhiji heard that there were many riots happening in the Punjab region and people were protesting and people were acting in a violent way, okay, they were doing many bad things or say opposite things, opposite of what, Gandhiji's ideology. जो कि नॉन वायलेंस पे थी, बट वो वायलेंस फैला रहे थे पंजाब में, रिवॉर्ड्स कर रहे थे, जला रहे थे और काफ़ी दंगे कर रहे थे. तो जब गांधी जी ने ये सब सुना तो ये डिसाइड किया गया कि इंडियंस वर नॉट रेडी टू गेट फ्रीडम बाय नॉन वायलेंस वे, हैंस गांधी जी स्टॉप्ड इट. उन्होंने ये रोक दिया ऑन नेशनल लेवल. नेक्स्ट पॉइंट इज 13th पॉइंट, एट दैट टाइम व्हेन द रिवॉर्ड्स इन पंजाब वॉज ऑन पीक, टू कांग्रेस लीडर्स वर अरेस्टेड named Dr. Satyapal and Saifuddin Kishlio and taken to secretly to Dharamshala. तो ये भी आपको ध्यान रखना है, जब पंजाब में दंगे हो रहे थे तो उस समय दो कांग्रेस लीडर अरेस्ट किए गए थे, उनके नेम पूछे जाते हैं बहुत सारे एग्जाम्स में, तो यू हैव टू रिमेंबर दोज नेम्स टू.
First name was Dr. Satya and second name was Saifuddin Kichlio. ठीक तो and taken secretly to Dharamshala. Dharamshala ले जाया गया उनको छुपा के. 14th point is after this army was ordered to take a control in Punjab on April 13. ठीक है बोला गया कि और आर्मी को एक ऑर्डर दिया गया कि यू जस्ट गो टू पंजाब एंड हैंडल द सिचुएशन देयर. सो उस केस के अंदर पीपल वर नियर पीपल फ्रॉम नियरली एरियाज और लोकल रीजन एंड मैनी विलेजेस वर गैदर देयर ऑन द ओकेजन ऑफ बैशाखी एंड प्रोटेस्टेड अगेंस्ट डिपोर्टेशन ऑफ टू इंडियन लीडर्स जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं कौन से डॉक्टर सत्यपाल एंड दूसरा नेम ठीक है सैफुद्दीन. इट लेड टू जलियांवाला बाग मैसेकर 1919 और ये सब जब हुआ पंजाब में तो इसने किसको आग लगाई जो कि बहुत बड़ी चीज थी जलियांवाला बाग हत्याकांड ठीक है और मैसेकर जिसमें काफी लोग मारे गए 1919 का केस ठीक. उसके बाद देखें हैंस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिपील दिस एक्ट ऑन द एडवाइस ऑफ रिप्रेसिव लॉ कमिटी. After all of this happened in the Punjab and some other places as well, the government of India repealed this act on the recommendation of law committee, repressive law committee. So here is all about Rowlatt Act. I hope you like my video. And to learn more, please subscribe and support it. Here I am. And I need your support to... you know, get to stay motivated and upload some new videos.